हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है दोस्तों। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल घंटी बजा। इस चैनल पर दोस्तों आज मैं आपको दिखाऊंगा ये बंसल कंपनी का है टूल्स। यह है पंचर रिपेयर टूल्स। इसको आम भाषा में आप कह सकते हैं ट्यूबलेस पंचर रिपेयरिंग टूल किट। इसको आज मैं खोल के दिखाऊंगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसके अंदर देखते हैं क्या निकलता है दोस्तों, किस तरीके के टूल निकलते हैं दोस्तों। आज मैं दिखाने जा रहा हूँ आपको। देखिए दोस्तों, इसका ये मैंने चैन इधर को खोल रखा है। ये बंसल कंपनी का है, बंसल टूल्स गोल्ड ओरिजिनल हैंड टूल्स दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैं ज़्यादातर इसी को यूज करता हूँ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये निकला इसमें एक सूजा। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल स्टील बॉडी में हैवी वजन के साथ है। देखिए दोस्तों, दिखाना चाहता हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल धार भी इसकी बढ़िया है और काफ़ी मजबूत है। ये टूटता नहीं, कभी ख़राब नहीं होता दोस्तों। ये दोस्तों एक इसमें ये है, और देखते हैं दोस्तों इसमें और क्या है। ये देखिए दोस्तों, इसमें एक इस तरीके से और सूजा निकला। देखिए दोस्तों, ये देखिए, इसमें देखिए होल भी है दोस्तों। देखिए ये भी काफ़ी मजबूत है दोस्तों। ये देखिए आप, ये दो सूजे हो गए दोस्तों। और देखते हैं इसमें दोस्तों क्या निकलता है। ये पिंचर बत्ती हैं। देखिए दोस्तों, पिंचर लगाने के काम आती हैं। इसमें दोस्तों 5 बत्ती आती हैं। इसमें मैं एक यूज कर चुका हूँ। आपको दिखाने के लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ पिंचर रिपेयरिंग टूल किट में क्या क्या सामान निकलता है। देखिए दोस्तों, एक ये ब्लेड निकलता है जो टायर में पिंचर लगाने के बाद बत्ती बड़ी होती है उसे काटते हैं दोस्तों इसी से। ये देखिए दोस्तों, एक एलन की सेट है, एलन की चाबी है दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। बाकी दोस्तों देखिए, अब इसमें कुछ नहीं है दोस्तों। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल घंटी को दबाना ना भूलें दोस्तों। इस वीडियो में जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ वो दोस्तों बिल्कुल लाइव होती हैं। वीडियो एडिट कोई नहीं होती है, क्योंकि दोस्तों हम यूट्यूब पे अभी नए हैं, इसलिए दोस्तों हम वीडियो को ज़्यादा एडिट नहीं करते हैं। जो वास्तविकता है वही दिखाते हैं दोस्तों। अगर दोस्तों ये मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल घंटी को दबाना ना भूलें दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये सबसे हैवी टूल किट है। इसे आप देख लीजिए, बाज़ार से परचेज़ करने में बहुत आसानी होगी, ये आसानी से मिल जाता है। और ये अगर आपने एक बार ले लिया दोस्तों, काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं। सिर्फ ये बत्तियां ख़त्म होती रहती हैं। ये आप ला सकते हैं, 25, 20, 30 रुपए में मिल जाती हैं। हर जगह अलग अलग मिलती हैं रेट की दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास सारा सामान है पिंचर रिपेयरिंग का। इससे आप घर पर रहकर पिंचर लगा सकते हैं और अपना मार्केट में जाने की बजाय अपना पैसा बचा सकते हैं दोस्तों। वीडियो अच्छी लगती है लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।